सुप्रीम कोर्ट ने मरूफ़ सियासी शख्सियत और टीवी एंकर आमिर लियाक़त हुसैन का पोस्टमार्टम कराने की दरखास्त ख़ारिज कर दी आमिर लियाक़त की तीसरी बेवा दानिया आमिर ने पोस्टमार्टम कराने की दरख्वास्त दायर की थी केस की समात जस्टिस एजाज़ल अहसन की सरबराही में तीन रुकनी बेंच ने की जस्टिस एजाज़ल अहसन ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि अब तो ये दरख्वास्त मुअसर हो चुकी दानिया आमिर के वकील ने कहा कि अदालत मोहलत दे तो कुछ दस्तावेजात जमा करवाना चाहता हूं। अहम मामला है और चाहते हैं पोस्टमार्टम हो वजूहत सामने आए पाकिस्तानी टीवी मेज़बान और इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर बुशर इकबाल ने हालिया इंटरव्यू में अपने मरहूम और सबक शौहर डॉक्टर आमिर लियाकत की आखिरी वसीयत के हवाले से बता दिया जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि अब तक तो बॉडी डिकम्पोज हो चुकी होगी दानिया आमिर के वकील ने कहा कि अदालत इजाज़त दे तो दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं अदालत ने केस वापस लेने की इस्तद मुस्तरद करते हुए केस खारिज कर दिया